सर्दी, जुखाम, खांसी, गले में खराश, सांस लेने में दिक्कत। दोस्तों आज मैं आपको इतना ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा बताऊंगा। अगर आपको सर्दी हो गई है, आपके गले में खराश है और आपकी नाक बंद है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, आपका सर दर्द हो रहा है और बुखार सा फील हो रहा है, आपका बदन दुख रहा है सर्दी जुखाम की वजह से, कुछ भी कार्य करने का मन नहीं करता जब ये समस्या होती है, तो आज मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा बताऊंगा। आपको पहले दिन से ही बहुत ज़बरदस्त आराम मिलेगा, आपको कहीं किसी भी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि ये 3 चीज़ें लेनी है। नंबर 1 अदरक, तुलसी और जीरा। दोस्तों ये सभी आपके किचन में उपलब्ध होंगी और मिल जाएंगी बहुत ही आसानी से। आपको 1 चम्मच अदरक लेना है और 2 चम्मच दोस्तों अदरक लेना है, अदरक का रस, 2 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच जीरा। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, 2 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच जीरा और 12 पत्तियां तुलसी की। फिर से एक बार सुन लीजिएगा, 2 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच जीरा और 12 तुलसी की पत्तियां। 2 गिलास पानी में उबालना है, तब तक उबालना है जब ये 1 कप बच जाए। दोस्तों 2 गिलास पानी में 2 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच जीरा और 12 तुलसी की पत्तियों को 2 गिलास पानी में तब तक है जब 2 गिलास पानी 1 कप बच जाए। फिर उसमें 1 कप बचने के बाद उसको छान लेना है और गर्म ही, चाय की तरह गर्म होना चाहिए, गर्म ही उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर घूंट घूंट करके पीना है, बहुत आराम से घूंट घूंट कर। ऐसा आप दिन में 3 बार अगर करते हैं, आपको कितना भी आपके सीने में कफ जमा हुआ हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, नाक बह रही हो, पहले दिन से ही आपका बदन दर्द, बुखार, सांस लेने में दिक्कत, बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। आप इस उपाय को आजमा के देखिए, आपको तुरंत रिजल्ट मिलेगा। ये आयुर्वेदिक सनातन उपाय का आजमाए हुए बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खे हैं। तो दोस्तों आपसे एक विनम्र निवेदन है, वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन, उसको ज़रूर दबा लीजिएगा प्लीज़, और वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल के फ्री मेंबर बनना चाहते हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा लाल बटन दबा के। तो दोस्तों आप इस उपाय को कीजिए और किसी भी उम्र के व्यक्ति को ये उपाय किया जा सकता है बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। थैंक यू दोस्तों, वीडियो को शेयर कीजिए।